असलकम नाजरीन आज हमने बात करनी है इस्केब्स स्केब्स क्या प्राप् स्कीप्स क्या है ये कैसे इंसानी बॉडी पे असर अंदाज होती है इसके ये किस तरह की जो है ना इंसान के लिए प्रॉब्लम बनती है या अगर हम दूसरी ज़बान में कहें तो हम ये खारिश क्या होती है ये इंसान के लिए क्या क्या कुछ प्रॉब्लम पैदा कर सकती है तो इसके बारे में हमने तफसर से बात करनी है तो नाजरीन ये एक सकेब एक किस्म की खसूस ख़्श है जिसको हम कहें सादा जबान में तो ये इंसानी जिसम में लीखें बन जाती हैं लीखें पैदा होती हैं जिसकी वजह पूरी जिसम में खारिश होती है आपके सर से पाँव तक ख़ारिश होगी आपका जब आप रात को सोएंगे तो आपकी बॉडी में जो है ना हीट पैदा होगी तो ये जो है ना एलिशें इनकी नकल हरकत इन सारी बॉडी में बहुत तेज़ी के साथ शुरू हो जाती है जिससे आपके जिसम में शदीद जो है ना ख़ारिश होगी और ये ख़ारिश आपको गले से लेकर पाँव की उंगलियों तक होती है ये एक भी ये यानी ये लीहों वाली जो ख़ारिश है ये मखसूस किस्म की होती है बहुत सारे लोगों को इस बात की समझ नहीं आती वो डॉक्टर के पास जाते हैं डॉक्टरों से मख्तल किस्म की कोई किस तरह की किस कैसी मख्तल यानी कि क्वालिटी की वो इंजेक्शन लगवाते हैं कुछ गोलियाँ इस्तेमाल करते हैं तो ये उसका माकूल हाल नहीं है माकूल इलाज नहीं होता वो आर्ती तौर पर खून में ठंडक पैदा करती हैं तो लोग जो है ना वो तकलीफ़ बर्दाश कर रहे होते हैं बारह ये वलीफों का जो ख़ात्मा है वो नहीं होता ये एक इंसान से दूसरे में जाती हैं बहुत सारे लोग एक ए, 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 अगर बिस्तर मियाँ बीवी हैं इकट्ठे इस्तेमाल करते हैं तो वो दोनों को अक्सरियत में ये ख़ारिश होती है ये बच्चों के पाँव की उंगलियों में और जो है ना ज़ेर नाफ़ बड़ों को बहुत ज़्यादा शदीद होती है नफ्स पे इसमें टेस्टिकल पे अंडू पे इंसान के दाने निकल आते हैं तो ये जो है ना नफ्स पे आपके दाने होंगे ये ख़ारिश इंतहाई थे जब आप गर्मी धूप या तंदूर के नज़दीक से गुजरेंगे तो आपको ये ख़ारिश और भी ज़्यादा होगी तो इस सूरत में आपने क्या करना है आ, मैं आपको एक अच्छा आगे चल के इसका एक हल बताता हूँ इसके लिए आपने दो चीज़ें इस्तेमाल करनी है एक में आपको स्केब का लोशन है जो देसी हकीम भी बना रहे हैं एलोपैथिक में भी आता है और एक है गंदा कामला सार तो ये दोनों चीज़ें मैं आपको आगे चल कर दिखाता हूँ तो ये आपको नए किस तरह इस्तेमाल करनी है और इसमें किस तरह की अलामत होती है बहुत सारे लोगों को इस चीज़ की इस तरह की ख़ारिश की जजमेंट नहीं होती तो ये तरीका इस्तेमाल भी आपको बताऊंगा और ये आप सबसे पहले इस बीमारी का तजिया करें इसके लिए आपने करना यूँ है कि ये आपने सुबह शाम लगानी है लोशन है अगर आप सुबह इस्तेमाल करते हैं तो ये आयल जो है गंदक मिला आयल है ये आपने रात को इस्तेमाल करना होगा तो इसको जो है ना ये आप अपने बिस्तरों को हवा लगवाएँ कपड़ों को उल्टा करके उसके ऊपर जो है ना आप इस फेरें इसत्री और जो है ना तीन दिन आप ये नहाना है नहाने के बाद पूरी बॉडी पे ये जो है लोशन आपने एक दफ़ा सुबह लगाना है और जो है गंदक आमला सार का जो तेल है वो आपने रात को लगाना है और आप ये धूप में फेरें तो ये जो आपको इन्फेक्शन होते हैं पूरी बॉडी में ये लीखों की वजह से ये इन्फेक्शन आपको बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे और जब तक ये ये ख़त्म होंगे तो आपको फ़ायदा होगा इन शाला ये आपको नज़र आ रहा है ये गंदा कामला सार है इसको आपने बिल्कुल बारीक पीस कर सफ़ूप बना लूफ़ बना कर आप इसको तेल में डाल लें बिल्कुल पाउडर करके कर आप इसको तेल में डालें तेल में डालने के बाद आप नहाने के बाद साबन के साथ या शैम्पू जो भी आप इस्तेमाल करें जिसमें खुश करें खुश करके वो तेल अपनी पूरी बॉडी पर आपने लेप करना है लेप करके आप फिर कपड़े चेंज कर लें कपड़े चेंज करके आप बेशक नहाएँ फिरें धूप में चहलकदमी करें और ये जो है ना जिस जगह पे आपको जख्म है आप पूरी कोशिश करें उस जगह पर सही लेप हो और तीन दिन जो है ना आपने इस खारिश से बचना है तो इन श्ला ये जो स्केप की ख़ारिश है ये एक से दूसरे को फैलने वाली एक वबाई टाइप मर्ज होती है बुरी बॉडी में फैलती है जब तक आप इन लीखों का ख़ात्मा नहीं करेंगे अपने बिस्तरों से अपनी बॉडी से अपने कपड़ों से तो ये आपकी जान नहीं छोड़ेगी तो आप इसके लिए जितनी आप पायदार बनाएंगे ये यानी कि एक चटानग आप गंदक ले लें किसी भी से और एक पाव आपके लिए सरसों का तेल बहुत होता है तो ये आपके लिए बहुत मुफीद है ये दूसरी जो चीज़ है ये स्केब लोशन है ये लोशन में आपको दिखा रहा हूँ ये, ये आपको कैमरे में नज़र भी आ रहा होगा ये लोशन आपने नहाने के बाद ये भी एक दफ़ा लेप करना है लोशन आप सुबह इस्तेमाल कर लें जो है ना वो जो है वो, क्या कहते हैं गंदा का तेल शाम को इस्तेमाल कर लें ये तीन दिन की टोटल है तीन दिन आप लगाएंगे तो ये आपको कैसी खारिश क्या होना हो कितने बच्चों को शदीदी इसमें तकलीफ होती है समझ नहीं आ रही कोई एलर्जी सेंटरों में जा कर चेकअप करवा रहे होते हैं क्या कुछ भर ये आप इस्तेमाल करें तो इनशाला आपको शफा